नमस्कार दोस्तों, जिंदगी 3.0 में आपका स्वागत है। आपकी दोस्त सरोज हाजिर हूँ फिर से एक नए विषय के साथ। अक्सर बरसात के मौसम में अधिकतर खांसी जुकाम बुखार आ जाता है, तो उससे हम कैसे बच सकते हैं, आज हम इस पर बात करेंगे। तो हमारे बुजुर्ग हैं, वो एक बहुत अच्छी कहावत कहते थे कि रोटी को आधा करो, साग करो 2 गुना, पानी करो 3 गुना और हंसी करो 4 गुना। यानी कि अपने खाने में रोटियां आधी कर दें, जितनी खा रहे हैं उससे आधी रोटी खाएं, और साग सब्जी उसे 2 गुनी खाएं और पानी 3 गुना पिएं, और अपनी हंसी खुशी है वो 4 गुना कर देंगे तो हमारा जो स्वास्थ्य है वो वैसे ही नेचुरल बहुत अच्छा रहेगा। हम बार बार बीमार नहीं पड़ेंगे। तो बरसात के मौसम में अगर हम खांसी जुकाम से बचना है, बुखार से बचना है, तो सबसे पहले तो बारिश में भीगने से बचें। अगर भीग गए हैं तो अपने आप को सुखा लें, सूखे कपड़े डालें और नमी से अपने आप को बचाएं। इसके अलावा हमें अगर बार बार सर्दी खांसी जुकाम होता है तो हमें हल्दी वाला दूध पीना चाहिए, क्योंकि हल्दी जो है वो एंटीबायोटिक होती है और दूध में कैल्शियम होता है, तो वो नेचुरल ही हमारी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है उसको बढ़ा देते हैं। तो हल्दी वाला दूध पिए। अगर आप खांसी जुकाम से बचना चाहते हैं तो भी पिए, हो गया है तो भी पिए, दोनों में ही ये फायदा करता है। इसके अलावा अगर खांसी आ रही है, वो जा नहीं रही है जुकाम के बाद, तो लौंग को पीस लें। उसके साथ अगर आप थोड़ी सी काली मिर्च मिलाना चाहते हैं तो वो भी मिला सकते हैं, और थोड़ा सा शहद मिला करके वो दिन में 2 से 3 बार आप खाएं तो आपको खांसी में आपको राहत मिलेगी, और आप बार बार जो जुकाम हो रहा है उसमें भी आपको राहत मिलेगी। अगर आपका गला खराब है और आपकी छाती जो रुकी हुई है और सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो उसके लिए आप भाप ले सकते हैं। पानी में थोड़ा सा विक्स डालें और वो विक्स मिले पानी की जो है वो भाप लें, तो उससे ज़्यादा राहत मिलती है। जो हमारी सांस है वो अच्छे से आती है, नाक खुल जाती है, हमारी छाती खुल जाती है और जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है, तो वो कर सकते हैं। और भाप को डायरेक्ट न लेकर के चेहरे के ऊपर कोई कपड़ा रख लेना चाहिए, ताकि जो है भाप अपने चेहरे को ना जला दे, क्योंकि ज़्यादा गर्म भाप होगी तो चेहरे की स्किन को हानि पहुंचा सकती है। तो आप कोई भी कपड़ा रख सकते हो। इसके अलावा अपने खाने में विटामिन सी और डी भरपूर मात्रा में लेना चाहिए। जो कैल्शियम है वो कम ना होने पाए, जैसे दूध ज़्यादा लें, हरी सब्जियां खाएं, ऑरेंज जूस लें, या फिर अगर आप मांसाहारी हैं तो आप अंडा और मछली का सेवन भी कर सकते हैं। तो अगर आप विटामिन सी मिला खाना और डी का प्रयोग करेंगे, जिसमें अगर डॉक्टर की सलाह से आप अगर गोलियां खाना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो। तो अगर ये आपकी कमी नहीं रहेगी शरीर में कि विटामिन सी और डी से भरपूर जो खाना आप खाएंगे, तो उससे आप बार बार बीमार नहीं पड़ेंगे। आपके शरीर की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो बढ़ जाती है। तो इस तरह से ये कई चीज़ें हैं जिनको अपना करके हम स्वस्थ रह सकते हैं और बार बार होने वाले खांसी और जुकाम से बच सकते हैं। और अगर हो गया है तो उसको हम ये तरीके अपना करके, ये जो घरेलू नुस्खे हैं इनको अपना करके हम अपने आप को ठीक कर सकते हैं, अपने आप को बार बार बीमार होने से बचा सकते हैं। और इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो मैं भी यूज़ करती हूँ उसको, जब भी मुझे जुकाम हो जाता है या मैं होने ही नहीं देती, कि मैं प्राणायाम करती हूँ और थोड़े योगासन भी करती हूँ। वो अगर आप रेगुलर रखेंगे तो आपको बार बार जुकाम होगा ही नहीं। प्राणायाम जो है या योगा जो है, उसका जो लाभ होता है वो आज सभी जानते हैं कि उसका महत्व क्या है, कैसे हमारे लिए वो उपयोगी है। तो अगर आप योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, प्राणायाम करते हैं, तो आप नेचुरल वैसे ही आप बीमार नहीं पड़ेंगे। आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो वैसे ही बढ़ी होगी, तो आप बीमार नहीं पड़ेंगे। तो ये कुछ तरीके हैं जिनको अपना करके आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हो। और जो खुशी वाला टॉनिक है वो सबसे लाभदायक है, तो खुशी वाली एक्सरसाइज भी आप कर सकते हो और अपने आप को स्वस्थ बना सकते हो।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। थैंक यू। नमस्कार।